فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام إنما مثل الحياة الدنيا سوائے اس کے کہ نہیں مثل الحياة الدنيا مثال دنیا کی زندگی کی مثال قریبی زندگی کی یعنی دنیا کی زندگی دنیا دنیا کا لفظی مطلب قریبی یعنی آخرت کے مقابلے میں یہ دنیا قریب ہے اور آخرت کی جو زندگی ہے وہ دور کی زندگی ہے تو اس لیے دنیا کو دنیا کہتے ہیں دنیا کا لفظی مطلب قریب سوائے اس کے کہ نہیں دنیا کی زندگی کی مثال یعنی دنیا کی زندگی قریبی زندگی کی اس کے علاوہ اور کوئی مثال نہیں ہے صرف یہی مثال ہے انما حسر کا صیغہ ہے دنیاوی زندگی کی مثال کما ان انزلنا اس پانی کی طرح ہے جسے ہم نے نازل کیا من السماء بلندی سے بادلوں سے فاختلط به نبات الارض پس خلط ملت ہو گئیں اس کے ساتھ نبات الارض زمین کی نباتات زمین میں بیج وغیرہ اور گٹھلیاں وغیرہ پھلوں کی وہ بوئی جاتی ہیں پھر اس سے پھل اور سبزیاں نکلتی ہیں تو دنیا کی زندگی کی مثال اس پانی کی طرح ہے بارش کے کہ وہ بارش کا پانی زمین پر پڑتا ہے جس زمین میں دانے اور گٹھلیاں وغیرہ بوئی گئی ہوں پھر اس بارش کے پانی کی وجہ سے اس زمین سے پھر کھیتی اور پھل باغات نکلتے ہیں وہ پانی زمین کی نباتات کے ساتھ خلط ملت ہو جاتا ہے فاختلط به نبات الارض بس گھل مل جاتا ہے خلط ملت ہو جاتا ہے اس پانی کے ساتھ نبات الارض زمین کی نباتات مما یاکل الناس والانعام جس سے کھاتے ہیں لوگ بھی اور جانور بھی لوگ بھی وہ سبزیاں اور وہ پھل کھاتے ہیں اور ان پودوں کا ان درختوں کا چارہ وہ جانور بھی کھاتے ہیں پتے وغیرہ اور اس قسم کی چیزیں لوگ بھی کھاتے ہیں اور جانور بھی چوپائے بھی حتی اذا اخذت الارض زخرفها حتیٰ کہ جب پکڑ لیتی ہے زمین زخرفہا اپنی خوشنمائی اپنی زیب و زینت زخرف کا مطلب ہوتا ہے چمکتی ہوئی چیز زخرف سونے کو بھی کہتے ہیں کیونکہ سونا بہت چمکتی ہوئی چیز ہے اور ایسی چیز ہے جو بڑی نمایاں نظر آتی ہے حتیٰ کہ جب زمین پکڑ لیتی ہے اپنی چمک زمین کی چمک کیا ہے خوب فصلیں لہلا آ رہی ہیں خوب باغات جو ہیں وہ گھنے باغات حتیٰ کہ جب زمین لے لیتی ہے اپنی چمک وزینت اور خوب مزین ہو جاتی ہے زمین کے مزین ہونے سے مراد بھی فصل لہلہانا اور باغ وظن اہلھا اور یقین کر لیتے ہیں اس کے مالک اس زمین کے اہل جن کی وہ زمین ہوتی ہے جنہوں نے محنت کی ہوتی ہے وہ یقین کر لیتے ہیں انہم قادرون علیہا کہ بے شک وہ قدرت رکھنے والے ہیں اس زمین پر وہ زمین کے مالکوں کو پتہ ہے کہ اب یہ سارا فصل اور سارا باغ یہ ہمارا ہے یہ ہماری زمین ہے ہم نے ہل چلایا ہے اور ہم نے یہ محنت کی ہے
तो अब ये सारा मुनाफ़ा, ये सारी चीज़ें हमारी हैं, ये किसी और की नहीं है, ये सारा फ़ायदा हमें पहुंचना है। तो ज़मीन के अहल वो यकीन कर लेते हैं कि वो अब इस ज़मीन और इस ज़मीन से निकलने वाली फसल और बागात, फल वग़ैरह, उनके ऊपर वो पूरी तरह कादिर हैं, कुदरत रखने वाले हैं, कोई उनसे कोई छीन नहीं सकता ये चीज़, कोई ये चीज़ ले नहीं सकता। अताहा अमरुन लैलन अव नहारन, आ जाता है उसको, उस ज़मीन को अचानक क्या होता है कि वो ज़मीन पूरी तरह तैयार है, फसल पूरी तरह तैयार है, चाहे वो सब्ज़ी वगैरह की हो, चाहे वो फल वग़ैरह की हो, वो पूरी तरह तैयार है, अचानक क्या होता है, आ जाता है उसको हमारा हुक्म, लैलन रात को, अव नहारन या दिन को, फजअलनाहा हसीदन, पस हम बना देते हैं उसको हसीदन, कटा हुआ। हसीद ये महसूद के माना में, इसम मफूल के माना में, हम उस ज़मीन को ऐसे कर देते हैं उस तूफ़ान के बाद, जो कभी दिन को आ जाता है, कभी रात को आ जाता है, कभी तेज़ बारिश और आंधी और इस किस्म की चीज़ें आ जाती हैं जिससे सारी फसल तबाह बर्बाद हो जाती है। तो वो फसल गोया कि ऐसे हो जाती है उस तूफ़ान के बाद, उस आंधी और उस तेज़ बारिश के बाद, वो ऐसे हो जाती है वो फसल, वो जैसे कि उसको काट लिया गया है। अब जब फसल को काट लिया जाए तो वहाँ फिर मज़ीद अब कोई सब्ज़ियाँ, कोई फल वग़ैरह नहीं होते। तो जब कोई फसल तबाह हो जाती है पूरी फसल, और उसमें कोई भी चीज़ काबिल इस्तेमाल ना रहे, ना कोई फल, ना कोई सब्ज़ी वग़ैरह, काटा भी नहीं है उसको, लेकिन वो पूरी तबाह हो गई, गोया कि वो ऐसे है जैसे कि काट ली गई है। कअल्लम तग़न बिल अम्स, लफ्ज़ी मतलब है गोया के लम तग़न, उसने नहीं फ़ायदा उठाया बिल अम्स, गुज़िश्ता कल से, ये लफ्ज़ी मतलब है गोया कि उस ज़मीन ने गुज़िश्ता कल से फ़ायदा नहीं उठाया, ये एक मुहावरा है, इस मुहावरे का मतलब है गोया कि वो थी नहीं, यानी वो ज़मीन पूरी तरह तैयार हो गई थी, पूरी तरह चमक ज़मीन की, और ज़मीन पूरी तरह मुज़य्यन हो गई थी, ज़मीन की चमक और ज़ेबो ज़ीनत ये है कि फसल पूरी तरह पक कर तैयार है, बस उसको काटने की देर है। तो ज़मीन पूरी तरह तैयार थी, लेकिन अचानक तूफ़ान आ गया, तूफ़ान से हर चीज़ तबाह हो गई, ना कोई उसको काटा जा सका, उस फसल को, वो फसल तबाह हो गई, ऐसे वो हो गई जैसे कि वो थी नहीं, कअल्लम तग़न बिल अम्स, जैसे कि वो थी नहीं। तो ज़मीन पर इस किस्म के हालात आते रहते हैं। ज़रूरी नहीं है कि लोग ज़मीन पर मेहनत करें और फिर उनको उससे बहुत ज़्यादा मुनाफा हासिल भी हो भी जाता है, और जब अल्लाह का हुक्म होता तो नहीं होता, कुछ भी नहीं होता, सारी फसल ही खड़ी फसल, सारा बाग ही तबाह हो जाता है कई मरतबा, कोई सूंडी, कोई ऐसा कोई चीज़ लग जाती है, बाज़ दफ़ा तूफ़ान की सूरत में, बाज़ दफ़ा बारिश की सूरत में ऐसी चीज़ें आती हैं, तो वो फसल, वो ज़मीन ऐसी हो जाती है जैसे उसमें कुछ भी नहीं होगा था, काटा भी नहीं है, फ़ायदा भी नहीं उठाया, और वो ज़मीन के ऊपर खड़ी फसल भी तबाह हो गई। तो दुनिया की मिसाल ऐसे, यानी दुनिया की मिसाल अल्लाह ने फरमाया कि पानी के साथ है, वो पानी जो ज़मीन के साथ खलत मलत होता है, और देखें ज़मीन की जितनी भी खूबसूरती और ज़मीन की जितनी भी फसल, जो ज़ेबो ज़ीनत और फसल है, वो सारी पानी के मरहूने में नत है। तो दुनिया की ज़िंदगी की मिसाल पानी की तरह है, जिस पानी की वजह से सारी फसल और सारी ज़मीन ये मुज़य्यन हुई, लेकिन फिर अल्लाह का हुक्म हुआ तो वो रात को अल्लाह का हुक्म आया या दिन को अल्लाह का हुक्म आया, तो वो ऐसे जैसे कटी हुई है तो बिल्कुल ख़त्म हो गई। यानी आज समझिए कि दुनिया की मिसाल ऐसे है, यानी दुनिया में इंसान बाज़ दफ़ा, इंसान को बहुत ज़्यादा मुनाफा आ रहा होता है, इंसान बहुत मालदार होता है, लेकिन एक लम्हे में, एक लम्हे पहले होता है कि इंसान करोड़ों का, अरबों का मुनाफा कमा रहा होता है, और एक लम्हे में सारी बाजी पलट जाती है। कैसे कि वो जो पूरी फैक्ट्री होती है, फैक्ट्री तबाह हो जाती है, आग लग जाती है, जलजला आ जाता है, कोई और दुश्मनी हो जाती है, इन सब चीज़ों को छोड़ें, वो जिस बंदे ने सारा फ़ायदा उठाना होता है, वो बंदे की अपनी मौत आ जाती है, वो जो करोड़ों अरबों उसने कमाया होता है, वो उस पर से कुछ भी नहीं खा पाता। तो गोया के दुनिया की ज़िंदगी की मिसाल तो पानी के बुलबुले की तरह है। क्या हैसियत है कि इंसान
अरबों का मालिक हो, और अचानक सांस अगली सांस आए ना और अचानक तबाही आ जाए, एक लम्हा पहले कुछ भी नहीं था, एक लम्हा बाद सब कुछ तबाह। तीन दुनिया आरजी है, ज़िंदगी आरजी है, दुनिया की नेमतें आरजी हैं, ये दुनिया की ज़िंदगी की मिसाल है। आखरत ऐसे नहीं है, आखरत हमेशा रहने वाली है, बाकी रहने वाली है, और बहुत ज़्यादा दुनिया ये इसकी जितनी भी नेमतें हो जाएं वो किसी वक्त जवाल आ सकता है, किसी वक्त इंसान हीरो से ज़ीरो हो सकता है, आसमान से ज़मीन पर गिर सकता है। कदालिक नुफस्सिलुल आयाति लिक़ौमिन यतफक्करून, इसी तरह हम खोल खोल कर बयान करते हैं आयतें उस कौम के लिए जो गौर व फिक्र करती है। वल्लाहु यदउ इला दारिस्सलाम वयहदी मन यशाउ इला सिरातिम मुस्तकीम। वल्लाहु यदउ इला दारिस्सलाम, और अल्लाह वो बुलाते हैं इला दारिस्सलाम, सलामती वाले घर की तरफ, दार घर, अस्सलाम सलामती वाला। وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, और वह हदायत देते हैं जिसे चाहते हैं सीधे रास्ते की तरफ। तो इस आयत करीमा का ताल्लुक पिछली आयत के साथ अगर जोड़ें तो पिछली आयत करीमा में अल्लाह ताला ने दुनिया की मिसाल पेश की है, और इस आयत करीमा में अल्लाह ताला आखरत की बात कर रहे हैं। दारिस्सलाम से मुराद जन्नत है। अल्लाह ताला तो सलामती के घर की तरफ बुलाते हैं, यानी जन्नत की तरफ, और जन्नत के लिए यहाँ लफ्ज़ दारिस्सलाम इस्तेमाल किया है। दारिस्सलाम का मतलब सलामती का घर, यानी ऐसी सलामती जिसके अंदर किसी किस्म का कोई कमी का, नुकसान का, मरने का, ख़त्म होने का, आर्जी होने का अंदेशा नहीं है, जो महफूज है, जो दायमी है, जो हमेशा बाकी रहने वाला है, जिसमें किसी किस्म का कोई डर नहीं है कि वो ख़त्म हो जाएगा। तो सलामती का घर, हमेशगी का घर। तो दुनिया की मिसाल, जब दुनिया की बेसबाती इतनी ज़्यादा है कि पानी के बुलबुले की तरह है, इंसान जितना भी मालदार हो जाए तो किसी वक्त पे इंसान को तमाम नेमतों से दस्तबरदार होना पड़ता है, इंसान जैसे मैंने कहा हीरो से ज़ीरो हो जाता है। तो दुनिया की नेमतें ये आरजी हैं, ये किसी वक्त भी ख़त्म हो सकती हैं अचानक, लेकिन जन्नत की नेमतें ऐसी नहीं हैं। तो अल्लाह तो मुकाबला कर रहे हैं दुनिया और आखरत का, दुनिया की नेमतों का और जन्नत का। तो अल्लाह कहते हैं तुम्हें जन्नत के लिए कोशिश करनी चाहिए, जो जो बाकी रहने वाली है, जो हमेशा रहने वाली है। जिस तरह अल्लाह ताला फरमाते हैं दूसरी आयत में, मा इंदकुम यनफदु व मा इंदल्लाहि बाक, जो तुम्हारे पास है वो ख़त्म हो जाएगा और जो अल्लाह के पास है वो हमेशा बाकी रहने वाला है। तो लोग दुनिया और दुनिया की जेब व जीनत के पीछे पड़ते हैं, चूँकि ये फौरी मिल जाता है, ये सामने है, ये करीब है, आखरत दूर नज़र आती है, अगरचे वो दायमी है, वो बाकी रहने वाली है, वो हमेशा हमेशा। तो अल्लाह तो आखरत की तरफ बुलाते हैं, सलामती के घर की तरफ, जन्नत की तरफ बुलाते हैं। जन्नत के लिए कोशिश करो, दुनिया के अंदर आजमाइशें भी आ जाएं तो इंसान खंदा पेशानी से बर्दाश्त कर ले, अल्लाह की रज़ा के लिए, जन्नत के हुसूल के लिए। तो अल्लाह तो दुनिया की बजाय दारुस्सलाम की तरफ बुलाते हैं, और वो राह दिखलाते हैं जिसे चाहते हैं सीधे रास्ते की। जन्नत मिलती है सीधे रास्ते से, सिरात मुस्तकीम से, और सिरात मुस्तकीम की तौफीक अल्लाह की तरफ से मिलती है। अल्लाह की तरफ से तौफीक हो तो बंदा सिरात मुस्तकीम पर गामजन होता है, जिसकी वजह से जन्नत मिलती है। अल्लाह की तौफीक के बग़ैर सिरात मुस्तकीम नहीं मिल सकता, सिरात मुस्तकीम ना मिले तो जन्नत नहीं मिल सकती। तो अल्लाह की तौफीक कैसे होगी, अल्लाह की तरफ से हदायत कैसे होगी, जब इंसान उसके लिए तगोदो करेगा, जब इंसान उसके लिए कोशिश करेगा, इंसान उसके लिए कोशिश करेगा, मेहनत करेगा, तो अल्लाह ताला फिर सिरात मुस्तकीम की तरफ हिदायत देंगे, और फिर अल्लाह ताला इंशाल्लाह अपने फ़जल से जन्नत में दाखिल फरमाएंगे। लिल्लज़ीना अहसनुल हुस्ना व ज़ियादा, उन लोगों के लिए जिन्होंने नेकी की, अच्छाई की। अल हुस्ना, हुस्ना है अच्छाई है, उन लोगों के लिए जिन्होंने नेकी की उनके लिए नेकी है, उन लोगों के लिए जिन्होंने अच्छा काम किया उनके लिए अच्छाई है, वो ज़्यादा और ज़्यादा भी। तो कुरान करीम का मुताला करें तो अक्सर हमें कुरान करीम में अंदाज़ मिलता है
जैसा अमल होता है दुनिया का तो वैसे अल्लाह ताला उसका बदला बयान फरमाते हैं। ये अच्छी चीज़ों में भी है और ये बुरी चीज़ों में भी है। जो लोग नेकी करते हैं, अच्छा काम करते हैं, तो उनके लिए जवाब में नेकी है, अच्छाई है। जो नेकी करें, एहसान करें, तो उनके लिए हुस्ना है, उनके लिए जवाब में उसी तरह की अच्छी चीज़ है। तो ये जैसे इंसान अमल करे वैसा बदला। जैसे हमने पढ़ा कि कोई लोग दीन इस्लाम के ख़िलाफ़ तदबीरें करते हैं, मकर करते हैं, चालें चलते हैं, तो अल्लाह उनके साथ मकर फरेब का और अल्लाह उनके साथ तदबीर वाला मामला करते हैं, अल्लाह भी फिर चाल चलते हैं। जैसे वो मामला करते हैं अल्लाह उनके साथ वैसा ही मामला करते हैं, और अल्लाह की चाल ज़्यादा, कल हमने पढ़ा, अल्लाह की चाल ज़्यादा तेज़ है, अल्लाह की चाल ज़्यादा कामयाब है, अल्लाह की तदबीर ज़्यादा पूरी होने वाली है। वमकरू वमकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, उन्होंने तदबीर की, अल्लाह ने भी तदबीर की, और अल्लाह बेहतरीन तदबीर करने वाले हैं। वल्लाहु अस्रअ मकरा, वल्लाहु अस्रअ मकरा, कह दीजिए अल्लाह ताला ज़्यादा तेज़ है तदबीर करने के एतबार से। कोई अल्लाह के साथ मजाक करे दीन के साथ, अल्लाह मजाक करते हैं। कोई भूल जाए अल्लाह को, अल्लाह उसे भूल जाते हैं। या कोई धोखा देने की कोशिश करे अल्लाह को, तो अल्लाह उसको धोखा देगा क़यामत के दिन। तो इंसान जैसा मामला करता है, इंसान अलजज़ाउ मिन जिन्सिल अमल, वैसे ही इंसान के साथ मामला होता है। तो उन लोगों के लिए जो नेक काम करें, अच्छा काम करें, उनके लिए अच्छी चीज़ है अलहुस्ना। अच्छी चीज़ से क्या मुराद है? जन्नत। वज़ियादा, और इससे ज़्यादा भी। जन्नत से ज़्यादा क्या हो सकता है? जन्नत की नेमतों की तो कोई इंतहा नहीं है। तो जन्नत की जो नेमतें हैं, जी जी, तो जन्नत से ज़्यादा क्या चीज़ हो सकती है? जन्नत की नेमतें जो ज़ाहिर हैं, तो जन्नत की नेमतों से ज़्यादा अल्लाह रब्बुल आलमीन का दीदार है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की रज़ा और अल्लाह रब्बुल आलमीन का दीदार। अल्लाह ताला हम सबको अल्लाह रब अपना दीदार करवाए। जो सिर्फ जन्नत में हो सकता है, दुनिया में नहीं हो सकता। दुनिया में अल्लाह को नहीं देखा जा सकता। ना कोई आम इंसान देख सकता है, ना कोई वली, ना कोई नबी, दुनिया में नहीं देखा जा सकता अल्लाह को। लेकिन ये अल्लाह का दीदार आखिरत में होगा, जैसे कुरान करीम से भी साबित है। वजूह यौमैज़िन नाज़िरा इला रब्बिहा नाज़िरा, कुछ चेहरे उस दिन तरोताज़ा होंगे, अपने रब को देख रहे होंगे। अहादीस मुबारक से भी साबित है, हदीस मुबारक का मफ़हूम है, तुम अपने रब को क़्यामत के दिन ऐसे देखोगे जैसे चौथवी के चांद को देखते हो, या बाज़ अहादीस में जैसे तुम सूरज को देखते हो। तो यहाँ भी वज़ियादा से मुराद अल्लाह रब्बुल आलमीन का दीदार है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन का दीदार इतनी बड़ी नेमत है कि दुनिया की सारी नेमतें, दुनिया की नेमतों का, आखरत की नेमतों का दुनिया की नेमतों से कोई मुकाबला नहीं है। तो अल्लाह का दीदार के सामने आखरत की, जन्नत की सारी नेमतें हैं। जिस तरह आखरत की नेमतों के सामने दुनिया की नेमतों की कोई हैसियत नहीं है, बल्कि आखरत की एक नेमत दुनिया की सारी नेमतों पर हावी है। तो जन्नत की नेमतें अल्लाह रब्बुल आलमीन की रज़ा और अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीदार के सामने कोई हैसियत नहीं रखते। तो यहाँ बस ज़्यादा से मुराद कई तफसीरें की गई हैं। सही तफसीर इसकी अल्लाह रब्बुल आलमीन का दीदार है, जैसे सही अहादीस से पता लगता है। सही मुस्लिम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा दखल अहलुल जन्नत अल जन्नत, जब जन्नती जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। सही मुस्लिम के हदीस नंबर 181 है। जब जन्नत वाले जन्नत में दाखिल हो जाएंगे तो अल्लाह ताला फरमाएंगे, तुरीदून शैअन अज़ीदुकुम, क्या तुम कोई ऐसी चीज़ चाहते हो जो मैं तुम्हें ज़्यादा दूँ? मज़ीद भी कोई चीज़ चाहते हो? तो जन्नती कहेंगे, अलम तुबय्यिज़ वुजूहना, ऐ अल्लाह, क्या आपने हमारे चेहरों को सफ़ेद नहीं कर दिया? क़यामत के दिन अल्लाह कुछ चेहरों को सफ़ेद कर देंगे, कुछ चेहरों को स्याह कर देंगे। तो जन्नती लोगों के चेहरे सफ़ेद होंगे और जहन्नमी लोगों के चेहरे स्याह होंगे। तो जिनके चेहरे सफ़ेद होंगे वही जन्नती होंगे। तो जन्नती कहेंगे, ऐ अल्लाह, क्या आपने हमारे चेहरों को सफ़ेद नहीं किया? अलम तुदखिलनल जन्नत, क्या आपने हमें जन्नत में दाखिल नहीं किया? व तुनज्जीना मिनन नार, क्या आपने हमें आग से निजात नहीं दी? यानी आपने तो हम पर इतने इनामात कर दिए, चेहरों को भी सफ़ेद कर दिया, जन्नत में दाखिल कर दिया, जहन्नम से निजात दे दी, और क्या चाहिए? और क्या चीज़ ज़्यादा हो सकती है? ऐ अल्लाह, समझ नहीं आ रही।
तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं फयुक्शफुल हिजाब, हिजाब उठा लिया जाएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने हिजाब है नूर का, अगर अल्लाह उस हिजाब को दुनिया के अंदर हटा दें तो दुनिया के अंदर अल्लाह ने अपनी मखलूक को इतनी ताकत नहीं दी उसकी आँखों को कि वो अल्लाह को देख सके, बल्कि अगर अल्लाह ताला हिजाब हटा दे दुनिया के बारे में आता है तो अल्लाह के सामने नूर का हिजाब है, अगर वो हिजाब हट जाए तो जहाँ तक अल्लाह की नज़र जाए वहाँ तक हर चीज़ जल कर राख हो जाए। लेकिन आखरत के मामलात अल्लाह ने फ़र्क रखे हैं, तो हिजाब हटाया जाएगा, अल्लाह को पता है कैसे हिजाब उठाया जाएगा। फ़मा उतु शैयन अहब इलैहिम मिन नज़र इला रब्बिहिम अज़्ज़ा वजल, तो नबी हसन ने फरमाया कि उनको कोई ऐसी चीज़ नहीं दी जाएगी जो उनके नज़दीक ज़्यादा महबूब हो अपने रब को देखने से, यानी जन्नत की सारी नेमतें अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीदार के सामने हेच हो जाएंगी। कुरान करीम में भी अल्लाह ताला ने इसका जिक्र किया है, जन्नत की नेमतों का जिक्र किया है, और जन्नत की नेमतों का जिक्र करके वादल्लाहुल्मुमिनीना वल्मुमिनाति जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अन्हारु खालिदीन फीहा वमसाकिन तय्यिबतन फी जन्नाति अदन वरिज़वानुम मिनल्लाहि अकबर। जन्नत और जन्नत की नेमतों का जिक्र किया है, जन्नत का और हमेशगी के बागात का, नहरों का और दरख्तों का, और फिर अल्लाह फरमाते हैं वरिज़वानुम मिनल्लाहि अकबर, अल्लाह की रज़ा इस सबसे ऊपर है। तो जन्नत में अल्लाह की रज़ा भी होगी, अल्लाह रब्बुल आलमीन का दीदार भी होगा। तो ये हदीस मुबारक सही मुस्लिम में मौजूद है, ये हदीस नंबर 181 है। और इस हदीस से अगर हम अगली हदीस देखें तो उसमें यही हदीस इसी सनद के साथ है, और उसमें इजाफा है कि फिर जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात फरमाई कि अल्लाह जन्नती लोगों से पूछेंगे कि क्या तुम्हें मज़ीद दूँ, जन्नती कहेंगे अल्लाह ताला मज़ीद क्या हो सकता है, चेहरों को आपने सफ़ेद कर दिया है, हमें जन्नत में दाखिल कर दिया, जहन्नम से निजात दे दी है, मज़ीद क्या चीज़ हो सकती है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि फिर अल्लाह ताला हिजाब उठा लेंगे, तो उनको फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीदार से बड़ी नेमत उनके सामने कोई नहीं होगी। पिछली हदीस यहाँ ख़त्म हो गई, अगली हदीस में है फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत भी तिलावत की लिल्लज़ीना अहसनुल हुस्ना वज़ियादा। तो पिछली हदीस जो हमने पढ़ी वो हदीस बयान करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत करीमा तिलावत की लिल्लज़ीना अहसनुल हुस्ना वज़ियादा, तो पता लगा कि अलहुस्ना से मुराद जन्नत है और वज़ियादा से मुराद अल्लाह रब्बुल आलमीन का दीदार है। तो ये इस आयत करीमा की तफसीर सही हदीस है मुबारक से, सही मुस्लिम की हदीस है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तफसीर की वो ये है वला यरहक वुजूहहुम क़तर वला ज़िल्ला, और नहीं छाएगी इनके चेहरे पर ना स्याही और ना ज़िल्लत, अहले जन्नत के चेहरों पर स्याही नहीं छा रही होगी और ना ज़िल्लत, क्योंकि स्याही और ज़िल्लत का ताल्लुक तो कुफ़ार और अल्लाह के नाफरमानों के साथ, उनके चेहरों पर स्याही भी होगी, उनके चेहरों पर ज़िल्लत भी होगी, अहले जन्नत के चेहरे पर ना स्याही होगी ना ज़िल्लत होगी, बल्कि इनके चेहरे तो सफ़ेद होंगे, जिस अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं सूरह आले इमरान में यौम तबयदु वुजूहुम वतस्वदु वुजूह, कुछ चेहरे उस दिन सुर्ख व सफ़ेद होंगे, कुछ चेहरे उस दिन स्याह होंगे। तो अहले जन्नत के चेहरे स्याह नहीं होंगे, स्याह चेहरों से मुराद स्याही और फटकार चेहरों पर, ज़िल्लत और मिस्किनी तारी हो, और अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाराज़गी दुनिया में हम इसको महसूस नहीं करते, आखरत में पता लगेगा, इससे बड़ी और क्या मुसीबत हो सकती है। और जिसे अल्लाह नाराज़ हो तो उसके चेहरे पर तो ज़िल्लत और फटकार होगी, स्याही होगी। तो अल्लाह अहले जन्नत का जिक्र फरमा रहे हैं कि अहले जन्नत के चेहरों पर नहीं छाएगी ना कोई स्याही और ना कोई ज़िल्लत, इसका मतलब है काफ़रों के चेहरों पर ये दोनों चीज़ें छा रही होंगी। उलाइका अस्हाबुल जन्ना, ये जन्नत वाले हैं, हुम फीहा खालिदून, उसमें वो हमेशा हमेशा रहेंगे। जन्नत और जन्नत की नेमतें तो ये हैं कि हर किस्म की नेमतें ज़ाहिरी जिनका दुनिया की नेमतों से कोई मुकाबला नहीं है। हदीसे मुबारका में आता है कि जन्नत में एक कोड़ा रखने की जगह वो दुनिया व माफिया से अफजल है। तो जन्नत की नेमतें उनके सामने दुनिया की कोई हैसियत नहीं है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीदार के सामने जन्नत की नेमतों की कोई हैसियत नहीं है, और फिर ना इन लोगों के चेहरों पर कोई स्याही होगी ना कोई ज़िल्लत होगी। तो ये जन्नत वाले हैं और वो उसमें हमेशा रहेंगे, ये वक्ती कोई इनाम नहीं है, कोई वक्ती चीज़ नहीं है, ये हमेशा हमेशा के लिए होगा।
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة, اور وہ لوگ جنہوں نے کمایا برائیوں کو, جب اللہ نے جنت کا ذکر کر رہے ہیں تو بالمقابل اللہ برے لوگوں کا ذکر بھی کرتے ہیں, مسلمانوں کا ذکر ہے تو کفار کا ذکر بھی ہے, اور وہ لوگ جنہوں نے کمایا برائیوں کو جزاء سیئات بمثلها, بدلہ ہے ان کی برائی کا اسی کی مثل, ان کو ان کی برائی کا بدلہ اسی کی مثل ملے گا. جیسے میں نے ابھی ذکر کیا کہ آخرت میں انسان کو انسان کے اعمال کے مطابق بدلہ ملے گا, کسی نے اچھا کام کیا ہے تو اچھائی ملے گی جواب میں جنت, کسی نے برا کام کیا ہے تو اس برے کام جیسی برائی اسے ملے گی قیامت کے دن. الجزاء من جنس العمل, جس نے برائیاں کمائی تو اس کا بدلہ اسی برائی جیسی برائی ہے جہنم کی صورت میں. وترحقهم ذلہ, اور چھا رہی ہوگی ان لوگوں پر ذلت بھی, ان لوگوں کے چہروں پر ذلت بھی تاری ہوگی, اور برائی کا بدلہ برائی سے ملے گا, عذاب سے ملے گا, جہنم سے ملے گا, اور ذلت بھی چھا رہی ہوگی چہروں پر, ذلت بھی اور سیاہی بھی, جیسے آگے آ رہا ہے. ما لهم من اللہ من عاصم, نہیں ہوگا ان کے لیے اللہ سے کوئی, اللہ کی طرف سے کوئی بچانے والا, اللہ کی طرف سے کوئی ان کے لیے بچانے والا نہیں ہوگا, یعنی کوئی مشکل آئے ہو کوئی بچانے والا ہو تو وہ بچا لیتا ہے, لیکن آخرت میں کوئی بچانے والا نہیں ہوگا اللہ کے علاوہ, اور اللہ خود ناراض ہے. اس کا مطلب ہے کہ کافروں کو اللہ سے کوئی بچانے والا نہیں ہوگا اللہ کی طرف سے, تو مسلمانوں کے لیے اللہ کی طرف سے بچانے والا ہوگا, مسلمانوں سے اگر کوئی کمی کوتاہی ہو جائے تو اللہ رب العالمین اپنے غضب سے اللہ رب العالمین خود ہی بچا لیں گے, اپنی رحمت کی پناہ دے دیں گے. لیکن جو کافر لوگ ہیں ان کے لیے نہ ان کی کوئی نیکی قابل قبول ہے, نہ ان کا کوئی عمل قابل قبول ہے, ان کو ان کی برائیوں کا بدلہ ملنا ہے جہنم کی صورت میں والعیاذ باللہ, اور چہروں پر ذلت طاری ہوگی, اور انہیں کوئی بچانے والا بھی نہیں ہوگا, خود ہی ہر چیز کا سامنا کرنا پڑے گا. اور قیامت کے دن کیا چیز بچا سکتی ہے, اللہ رب العالمین کی رحمت ہی کسی کو ڈھانپ لے, اور تو کوئی چیز انسان کو نہیں بچا سکے گی. کأنما اغشیت وجوہہم قطعا من اللیل مظلما, گویا کہ ڈھانپ دیے گئے ہیں ان کے چہرے قطعا من اللیل, ٹکڑے رات سے, مظلما اندھیرے, یعنی چہروں پر ایک تو ذلت طاری ہوگی, نمبر دو چہروں پر ایسی سیاہی ہوگی جیسے رات کے اندھیرے ترین ٹکڑے ہوتے ہیں, رات کا زیادہ اندھیرا جو وقت ہوتا ہے جس میں کچھ نظر نہیں آتا, تو ان لوگوں کے چہروں پر اس قسم کی سیاہ گٹر ٹوپ قسم کی سیاہی چھائی ہوگی, ایسی سیاہی جو بہت زیادہ سیاہی ہوتی ہے. رات آج کل تو لائٹیں ہوتی ہیں, پہلے لائٹیں نہیں ہوتی تھیں, چاند ہوتا تھا تو اس میں رات کے کچھ حصے زیادہ سیاہ ہوتے ہیں, کچھ حصے کم سیاہ ہوتے ہیں, اور خاص طور پہ راتیں بھی وہ جو کہ اماوس کی راتیں ہوں اور جس میں چاند نہ نکلے, آخری 27, 28, 29 وغیرہ کی راتیں, گویا کہ ان کے چہروں پر گویا کہ ڈھانپ لیے گئے ہیں ان کے چہرے ٹکڑوں سے رات سے مظلم اندھیرے, ان کے چہروں پر ایسی پھٹکار اور ایسی سیاہی ہے جیسے رات کے اندھیرے ترین ٹکڑے ہوتے ہیں. تو مسلمانوں کے چہرے پر نہ کوئی ذلت نہ کوئی سیاہی, ان کے چہرے پر ذلت بھی اور سیاہی بھی, مسلمانوں کے چہرے سفید ہوں گے. اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون, یہ لوگ آگ والے ہیں جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا مَكَانَكُمْ أَنْتُمْ وَشُرَكَاؤُكُمْ, اس دن ہم اکٹھا کریں گے ان کو سب کو, سب اللہ تعالیٰ انسانوں کو اکٹھا کریں گے. ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا, پھر ہم کہیں گے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے شرک کیا, مَكَانَكُمْ أَنْتُمْ وَشُرَكَاؤُكُمْ, اپنی جگہ رہو تم بھی اور تمہارے شریک بھی. ناراض ہوں گے اللہ تعالیٰ ان سے, اللہ ڈانٹ کر انہیں کہیں گے
अपनी अपनी जगह कायम दायम रहो, खड़े रहो, कोई यहाँ से हरकत ना करे। सब इकट्ठे होंगे, सब मैदान माशर में आएंगे, कोई बच नहीं सकेगा। अल्लाह ने एक एक को गिना हुआ है, सब को अल्लाह मैदान माशर में इकट्ठा कर लेंगे और फिर अल्लाह फरमाएंगे कि सब अपनी अपनी जगह खड़े रहें। मकानकुम, ये इसको इसम फेल कहते हैं, अपनी अपनी जगह कायम दायम रहो, तुम भी और तुम्हारे शरीक भी, दुनिया में जिनको तुम शरीक बनाया करते थे। फ़ज़य्यलना बैनहुम, बस हम इख्तलाफ डाल देंगे उनके दरमियान। असल में तो मुशरिक लोग जिनको शरीक बनाते हैं अल्लाह ताला के, तो असल में ज़्यादातर तो अल्लाह के नेक बंदों को अल्लाह के शरीक बनाया जाता है, अल्लाह के नबियों को, अल्लाह के वलियों को। ईसाइयों ने ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह और अल्लाह का बेटा बना लिया, यहूदियों ने ज़ैल अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा बना लिया, मुसलमान नबी सल्लम को वो अल्लाह की तरफ पुकारते हैं मदद के लिए, और कभी कहते हैं कि अल्लाह ताला नबी सल्लम की की शक्ल में दुनिया में आ गए हैं, वल याज़ुबिल्लाह, अल्लाह से मदद मांगते हैं, नबी सल्लम से मदद मांगते हैं अल्लाह की तरह, और नबी करीम सल्लम में खुदाई सिफात पैदा करते हैं, हज़रत अली में, पीरों फ़कीरों में, पीर अब्दुल क़ादिर जिलानी में, वगैरह वगैरह। तो अक्सर जिनको अल्लाह का शरीक बनाया जाता है वो ख़ुद नेक लोग हैं, उन्होंने अपने मुरीदों को, अपने लोगों को इसका हुक्म नहीं दिया, उन्होंने तो लोगों को तौहीद का हुक्म दिया, तौहीद की दावत दी, लेकिन लोग उनकी तालीमात को भुलाकर उन्हें अल्लाह का शरीक बनाया हुआ है लोगों ने। तो ऐसे लोगों को जब क़यामत के दिन पता लगेगा हज़रत ईसा को कि मेरे पीछे से ईसाई तो मुझे अल्लाह का बेटा बना बैठे, तो हज़रत ईसा उनके दुश्मन हो जाएंगे, उनके मुखालिफ हो जाएंगे कि इन्होंने ऐसा क्यों किया, क्योंकि उनकी वजह से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि गोया कि अल्लाह ताला एक दफ़ा हज़रत ईसा से नाराज़ होंगे और अल्लाह ताला हज़रत ईसा से पूछेंगे, अल्लाह को तो पहले पता है, लेकिन अल्लाह ताला ये बताने के लिए कि शिर्क कितना बड़ा जुर्म है, तो अल्लाह हज़रत ईसा से पूछेंगे कि ईसा, क्या तुमने हुक्म दिया था लोगों को कि मुझे और मेरी माँ को माबूद बना लो अल्लाह के अलावा? यानी हज़रत ईसा गोया कि कटहरे में खड़े होंगे, उनसे पूछ होगी, पूछताछ होगी, और उसकी होने की वजह क्या है कि उसमें उनका कोई कसूर नहीं है, उन्होंने कोई हुक्म नहीं दिया, लेकिन लोगों ने उनकी ज़ात में गुलूफ करके, अल्लाह ने तो हुक्म दिया कि उन्हें अल्लाह का नबी मानो, अल्लाह का रसूल मानो, अल्लाह का बंदा मानो, लोगों ने उनकी ज़ात में गुलूफ करके उनमें खुदाई सिफात पैदा कर दी, अल्लाह कह दिए या अल्लाह का बेटा कह दिए। और नबी सल्लम ने फरमाया कि ऐ यहूदो नसारा, यहूद ने हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के बारे में ये मामला किया, अल्लाह ने कुरान में फरमाया ऐ अहले किताब, अल्लाह के दीन के बारे में गुलूफ ना करो, अल्लाह पर वो बात करो जो हक़ है। जब तुम अल्लाह की मखलूक को अल्लाह और अल्लाह की सिफात दे देते हो, अल्लाह बना देते हो, अल्लाह की सिफात दे देते हो, तुम गोया कि अल्लाह पर ना हक बात कहते हो। या अहलल किताब ला तगलू फी दीनिकुम वला तकूलू अलल्लाहि इल्ला अलहक, अहले किताब अपने दीन में गुलूफ ना करो और अल्लाह पर ना हक बात ना करो। ये अल्लाह पर झूठ है जब कोई इस किस्म की बात करता है, ये अल्लाह पर झूठ शिर्क के बराबर जुर्म है, इससे बड़ा जुर्म कोई नहीं है। तो अल्लाह बहुत नाराज़ होंगे क़यामत के दिन, तो अल्लाह मुशरिकीन से कहेंगे क्या मुशरिकीन, तुम भी अपनी जगह कायम दायम रहो, अपनी जगह जमे रहो, तुम्हारे शरीक भी। अब सवाल यह है कि मुशरिकीन का तो कसूर है, उन्होंने शिर्क किया, तो शरीकों का क्या कसूर है, उन्हें क्यों एक लिहाज से कहा जाएगा अपनी जगह कायम दायम रहो, कोई अपनी जगह से हिले नहीं। अल्लाह को तो पता है कि इन्होंने हुक्म नहीं दिया, फिर अल्लाह उन्हें क्यों उनकी जगह पर खड़ा करेंगे। मुशरिकीन को अल्लाह कहेंगे तुम अपनी जगह खड़े रहो, ये तो समझ आती है। शरीकों को अल्लाह कहें, वो देखें शरीक में ऐसे भी हैं कि जो खुद लोगों को अपनी इबादत की और अपनी रुबूबियत की दावत देते हैं, जैसे नमरूद है, जैसे शैतान है, जैसे दज्जाल होगा, जैसे फिरौन था, लोगों को कहता था मैं तुम्हारा रब हूँ, ऐसे लोगों पर तो अल्लाह नाराज़ होंगे बहुत ज़्यादा। लेकिन जिन लोगों को अल्लाह का शरीक बनाया गया उनमें नेक लोग भी हैं, तो नेक लोगों को जो कटहरे में खड़ा किया जाएगा और उनको भी कहा जाएगा अपनी जगह कायम दायम रहो, तो उसकी वजह ये नहीं होगी अल्लाह उनसे नाराज़ होंगे, हज़रत ईसा से और नबी सल्लम से, हज़रत अली से, और ये जो जिनकी ज़ात में गुलूफ करके पुराने ज़माने में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने 5 लोगों की ज़ात में गुलूफ करके उन्हें माबूद बना लिया,
कुरैश मक्का ने हज़रत इब्राहिम हज़रत इस्माइल के बुत बनाए हुए थे, हालांकि इनमें से किसी ने हुक्म नहीं दिया अपनी इबादत का, तो फिर अल्लाह उनको क्यों कहेंगे अपनी जगह खड़े रहो? मुशरिकीन से अल्लाह कहें वो तो समझ आती है, तो वल्लाहु आलम समझ ही आती है कि अल्लाह उनसे इसलिए कहेंगे अपनी जगह पर खड़े रहो ताकि मुशरिकीन को पता लगे कि तुमने कितना घिनौना जुर्म किया है। ये ऐसी बात है जैसे अल्लाह ताला क़यामत के दिन जिसको जिंदा दरगोर किया होगा ना जिस लड़की को, अल्लाह उससे सवाल करेंगे, जिसने किया उससे नहीं पूछेंगे, उससे तो अल्लाह बात करने के रवादार नहीं होंगे। तो अल्लाह ताला जिस लड़की पर जुल्म ज्यादती करते हुए उसे जो है वो जिंदा दरगोर किया गया, तो अल्लाह उससे कहेंगे भाईलत, जब जिंदा दरगोर की गई लड़की से सवाल होगा कि तेरा क्या कसूर था, तुझे क्यों कत्ल किया गया, वो बच्ची क्या बता सके? लेकिन अल्लाह ताला जालिमों से बात करने के रवादार नहीं होंगे। तो इसी तरह अल्लाह मुशरिकीन से कहेंगे तुम अपनी जगह खड़े रहो, कोई यहाँ से ना हिले, और अल्लाह शरीकों से भी कहेंगे तुम भी अपनी जगह खड़े रहो ताकि मुशरिकीन को एक तो ये पता लगे कि हमने कितना घिनौना काम किया, और मुशरिकीन को ये भी पता लगे कि जिनको हम अल्लाह के शरीक कहते थे और माबूद कहते थे वो तो अल्लाह के आजिज बंदे हैं, अल्लाह तो उन्हें भी अल्लाह ताला कह सकते हैं कि तुम अपनी जगह जमे रहो, कोई यहाँ से ना हिले, कोई बात ना करे। अल्लाह नबियों से भी कह सकते हैं, अल्लाह वलियों से भी कह सकते हैं, अल्लाह के लिए तो आजिज बंदे हैं। ये ऐसी बात है जैसे क़यामत के दिन अल्लाह ताला जहन्नम का ईंधन लोगों को भी बनाएंगे, पत्थरों को भी बनाएंगे। पत्थरों का क्या कसूर है? ये वो पत्थर के जिनसे बुत बनाए गए, ये बताने के लिए कि इनकी क्या हैसियत है इन बुतों की, इन मुजस्मों की। असल में मुजस्मे खुद तो कुछ नहीं होते, लेकिन लोग उन मुजस्मों को मंसूब कर देते थे नेक लोगों की तरह। तो उन पत्थरों को और उनको भी जहन्नम में भेज दिया जाएगा, पत्थरों को, मुजस्मों को, ये बताने के लिए कि इन पत्थरों और मुजस्मों की क्या हैसियत, उन्हें भी आग में डाल दिया जाएगा। वखूद वन्नास वल हिजारा, जहन्नम का ईंधन लोग और पत्थर है। लेकिन यहाँ नेक लोगों को जिनको वो पूछते थे इनसे भी गवाही दिलवाएंगे जी। अब अल्लाह ताला मुशरिकीन से कहेंगे तुम भी अपनी जगह खड़े रहो, और जिनको शरीक बनाया गया उनसे भी अल्लाह कहेंगे तुम भी अपनी जगह खड़े रहो। फ़ज़ई अल्लाह बहना, अब अल्लाह उनके दिमाग इख्तलाफ डाल देंगे, इख्तलाफ पहले ही होगा। वो जब पता लगेगा इन नबियों वलियों को कि हमारे बारे में ये गुलू होता रहा, तो वो शदीद नाराज़ होंगे। और जब मुशरिकीन देखेंगे कि ये तो नाराज़ हो रहे हैं, उनका तो ख्याल होगा कि ये हमें बचाएंगे अल्लाह के अज़ाब से। जब वो देखेंगे कि ईसाई देखेंगे हम तो हज़रत ईसा को पुकारते रहे, हज़रत ईसा हमारे ही खिलाफ़ हो गए हैं, अब ईसाई हज़रत ईसा के मुखालिफ हो जाएंगे। शरीक जिनको शरीक बनाया गया वो मुशरिकीन के मुखालिफ हो जाएंगे कि तुम हमें क्यों पूछते रहे, हमने तो तुम्हें इसकी दावत नहीं दी थी, हमने तो कहा था अल्लाह मेरा भी रब है तुम्हारा भी रब, अल्लाह की इबादत करो। यही बात जिनको जिनमें खुदाई सिफात पैदा की जाती हैं, आज हज़रत अली को हजरत अरवा मुशरिक कुशा कहा जाता है, हज़रत अली ने जब इसकी दावत ही नहीं दी, अल्लाह के आजिज़ बंदे थे, अल्लाह के नेक बंदे थे, पीर अब्दुल कादिर जिलानी और दीगर लोगों को, इन्होंने कभी इस किस्म की बात नहीं की। तो जब इनको खड़ा किया जाएगा कटहरे में, तो ये नाराज़ हो जाएंगे मुशरिकीन से। जब ये मुशरिकीन से नाराज़ होंगे तो मुशरिकीन की आँखें खुलेंगी कि हम तो इनको सहारा समझते थे। जब ये इनसे नाराज़ होंगे मुशरिकीन उनसे नाराज़ हो जाएंगे, दरमियान में इख्तलाफ आ जाएगा। ये उनसे बरात का इजहार करेंगे, ये उनसे बरात का इजहार करेंगे। वो तो इसलिए बरात का इजहार करेंगे शरीक कि हमने तो तुम्हें कभी हुक्म ही नहीं दिया हमारी इबादत करो, बरात का इजहार कर देंगे कि हम तुमसे बरी हैं, तुम्हारे शिर्क से बरी हैं। तो मुशरिकीन देखेंगे तो मुशरिकीन कहेंगे कि हम तो देखें दुनिया में इनकी इतनी हम इज्जत एहतराम करते रहे, हम दुनिया में इनको हमने तो हमने खुदाई सिफात भी दे दी हमने इनसे, तो अब ये जो है हमसे बरात का इजहार कर रहे हैं। तो फिर मुशरिकीन भी कहेंगे उनसे काश के तुम एक तुम दुनिया में दोबारा आओ, हम तुमसे उस तरह बेजारी का इजहार करें जिस तरह तुम आखिरत में हमसे बेजारी का इजहार कर रहे हो। अल्लाह ने ये सारी बातें कुरान में जिक्र की हैं। दरमियान में खिलाफ, दरमियान में खलीज हाइल हो जाएगी शरीकों और मुशरिकीन के दरमियान, एक दूसरे के दुश्मन बन जाएंगे। अल्लाह फरमाते हैं सूरह बकरा में, इज़ तबर्रअ अल्लज़ीन तुबिउ मिनल्लज़ीन तबऊ,
जिनकी पैरवी की गई थी वो बरात का इजहार कर देंगे उन लोगों से जिन्होंने पैरवी की थी। फिर अल्लाह ये भी फरमाते हैं वकाल الذين اتبعوا لو ان لنا كرة, जिन्होंने पैरवी की थी, एक तो जिनको शरीक बनाया गया था वो बरात का इजहार कर देंगे कि तुमने तो हमारी इबादत की ही नहीं, हमने तो कहा ही नहीं था हमारी इबादत करो। वो जब मुशरिकीन देखेंगे ये हमसे नफरत का, हमसे बरात का इजहार कर रहे हैं, तो उस वक़्त फिर पैरवी करने वाले मुशरिक के वकाल الذين اتبعوا لو ان لنا كرة, काश के दफ़ा दुनिया में दोबारा जाना हो, فَنَتَبَرَّأَ مِنْهُمْ كَمَا تَبَرَّأُوا مِنَّا, फिर हम इनसे उस तरह बरात का इजहार करें दुनिया में जिस तरह ये अब हमसे बरात का इजहार कर रहे हैं। हम तो दुनिया में इनकी इतनी तारीफें करते रहे और हम इनके इतने फजाइल बयान करते रहे, इनके फजाइल बयान करके हमने हुलूफ कर दिया, अब ये हमसे बरात का इजहार कर रहे हैं, काश के दोबारा दुनिया में जाना पड़े तो हम इनसे भी बरात का इजहार करें, तो आपस के खिलाफ हो जाएगा। दूसरे आयत अल्लाह फरमाते हैं दुश्मन बन जाएंगे एक दूसरे से। वैदा खुशर नासु कानू लहुम आदा, जब मैदान माशर लगेगा, जब लोग इकट्ठे किए जाएंगे तो एक दूसरे के दुश्मन बन जाएंगे ये शरीक और मुशरिक। वो कानू भी इबादत हिम काफिरीन, और वो जो शरीक जिनको बनाया जाता था वो अपनी इबादत से इनकार कर देंगे, हमारी तो किसी ने इबादत ही नहीं की, हमने तो हुक्म ही नहीं दिया। माँ कानू याना याबुदून, ये तो हमारी इबादत ही नहीं करते थे, शरीक तो ये कहेंगे। तो फ़ज़ैलना बैनहुम, उनके आपस में झगड़ा और इख्तलाफ हो जाएगा। वक़ाल शुरकाउहुम मा कुंतुम इय्याना ताबुदून, और शरीक कहेंगे उन कि नहीं दे तुम हमारी इबादत करते, तुम हमारी इबादत नहीं करते थे, तुम तो अपने नफ्स की इबादत करते थे, हमारी इबादत तब तो तब बने जब हमने तुम्हें कहा हो, हमने तो तुम्हें कहा ही नहीं। देखिए कितना बड़ा अलमिया है कि एक मुशरिक पूरी ज़िंदगी जिस सहारे पर गुजार देता है, जब क़यामत के दिन उसको उसके जामे बातल के मुताबिक उस सहारे की ज़रूरत होगी, वो सहारा आगे से हरी झंडी दिखा देगा, नाराज़ हो जाएगा, बल्कि दुश्मन बन जाएगा। आज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की से मोहब्बत के दावे करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में गुलूब करने वाले, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मदद मांगने वाले, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह के बराबर करने वाले, यहाँ या अल्लाह लिखा होता है, यहाँ या मोहम्मद लिखा होता है, या रसूल अल्लाह लिखा होता है, या रसूल अल्लाह मदद के नारे, अल्लाह नबी वारिस, और इस किस्म की बातें करने वाले, जब क़यामत के दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बरात का इजहार कर दें, तो यानी किसी शख्स की पूरी ज़िंदगी गुलूब में गुजरी, पूरी ज़िंदगी वो ये दावे करता रहा कि अगर कोई मुश्किल होगी तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफारिश कर देंगे, उनका दामन पकड़ लेंगे, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, तो क़यामत के दिन क्या होगा। ईसाई हज़रत ईसा के बारे में ये पूरी ज़िंदगी गुजार दे, क़यामत के दिन वो आगे से बरात का इजहार कर दे, तो पूरी ज़िंदगी तबाह हो गई मुश्रिक की, किया कराया खूह में चला गया। तो शरीक उस दिन कहेंगे कि नहीं थे तुम हमारी ख़ास हमारी इबादत करते, तुम हमारी इबादत नहीं करते थे, तुम तो अपने नफ्स की इबादत करते थे, अपने ख्वाहिश नफ्स के पीछे लगकर तुमने हमारी इबादत की, हमने तो तुम्हें कभी कहा ही नहीं। फ़कफ़ा बिल्लाहि शहीदन बैनना व बैनकुम इन कुन्ना अन इबादतिकुम लगाफिलीन, दलील क्या देंगे शरीक, अल्लाह काफ़ी है हमारे और तुम्हारे दरमियान गवाह, अल्लाह गवाह काफ़ी है, हमने तुम्हें कभी हुक्म नहीं दिया कि तुम हमारी इबादत करो, हमने तो कभी नहीं कहा, अगर हमने कभी कहा हो तो हम गुनहगार हैं, हम कसूरवार हैं, हम जिम्मेदार हैं, हमने तो नहीं कहा, अल्लाह गवाह काफ़ी है हमारे तुम्हारे दरमियान, और अल्लाह इस पर भी गवाह है, इन कुन्ना अन इबादतिकुम लगाफिलीन, यकीनन हम तुम्हारी इबादत से गाफिल भी थे, हमने तुम्हें हुक्म भी नहीं दिया और हमें पता भी नहीं कि तुम हमारी इबादत करते रहे। पता कैसे लगे, जो जो फौत हो जाए कब्र में चला जाए, अब कब्र में उसकी बरज़खी ज़िंदगी है वो एक अलग मामला है, उसको दुनिया का नहीं पता दुनिया में क्या हो रहा है। अल्लाह गवाह काफ़ी है हमारे तुम्हारे दरमियान कि बेशक हम तुम्हारी इबादत से गाफिल थे, हमें नहीं पता कब्र में कि तुम क्या करते रहे हमारे बारे में, क्या तुमने अकीदे अख्तियार किए। हज़रत ईसा यही बात कहेंगे ईसाइयों के बारे में, ऐ अल्लाह जब तक मैं इनमें था तब तक मुझे पता ही क्या करते रहे, जब ऐ अल्लाह जब आपने मुझे उठा लिया, फलम्मा तवफ्फैतनी कुंता अंतर रकीबा अलैहिम,
फिर अल्लाह मुझे तो नहीं पता मेरे पीछे से क्या होता रहा, फिर आप ही इनके ऊपर निगरान थे, वअंता अला कुल्ली शयइन शहीद, अल्लाह आप हर चीज़ पर गवाह हैं, मुझे नहीं पता मेरे पीछे से ये क्या करते रहे। तो यही बात मुशरिक भी कहेंगे, काफ़ी है अल्लाह गवाह हमारे और तुम्हारे दरमियान, बेशक हम थे तुम्हारी इबादत से गाफिल, हमें नहीं पता तुम हमारे बारे में क्या गुलू करते रहे। हुनालिका तबलु कुल्लु नफ्सिम मा अस्लफत, वहाँ आजमाएगी हर जान जो उसने पीछे छोड़ा, वहाँ आजमाएगी हर जान, आजमाएगी या जांचेगी हर जान जो उसने पीछे छोड़ा, यानी मुशरिकों की बात हो रही है, तो हर मुशरिक वहाँ फिर जांच पड़ताल करेगा अपने अमल की, जो वो अमल पीछे छोड़ आया है, कौन सा अमल दुनिया में शिरकी है अमल, जो शिरको बिदात करता रहा, तो क्या होगा क़यामत के दिन, हर मुशरिक अपने अमल की, अपने शिरक की क़यामत के दिन जांच पड़ताल करेगा, हाय अफसोस मैंने शिरक क्यों किया, मैं ना करता, मैं ये बिदात में मुबतला ना होता, मैं ये लुगवियात में और ये खुराफात में मुबतला ना होता। तो वहाँ क़यामत के दिन हर शख्स वो आजमाएगा, तबलू आजमाएगा यानी जांच पड़ताल करेगा, अफसोस का इजहार करेगा कि मैं क्या दुनिया में करके आया हूँ। वरुद्दू इलल्लाहि मौलाहुमुल हक, और लौटाया जाएगा उन्हें अल्लाह की तरफ जो उनका हकीकी मौला है, सब अल्लाह के पास इकट्ठे हो जाएंगे और वहाँ हिसाब किताब होगा, दूध का दूध पानी का पानी होगा। वज़ल्ला अन्हुम मा कानू यफ्तरून, और गुम हो जाएगा उनसे जो वो झूठ गढ़ा करते थे, वो जो दुनिया के अंदर बड़े बड़े अलकाब लिया करते थे, जी ये हाजत रवा मुश्किल कुशा, ये हमारी सिफारिश कर देंगे, ये तो बस हमें अपने साथ जन्नत में ले जाएंगे, ये तो ये तो वो, ये गरीब नवाज, ये गंज बख्श, ये दाता, ये फलां, वो सारी अलकाबात और सारी बातें गुम हो जाएंगी, क्योंकि सारी बातें खुद बनाई होंगी, ना कोई कुरान से दलील, ना कोई हदीस से दलील, वो जो सारे अलकाबात दिए होंगे उल्टे सीधे, ईसाइयों ने तो ईसा को अल्लाह का बेटा बना लिया, अल्लाह बना लिया, वो सारी बातें क़यामत के दिन गुम हो जाएंगी। वज़ल्ला अन्हुम मा कानू यफ्तरून, और गुम हो जाएगा उनसे जो वो इफ्तरा किया करते, वो जो झूठ घड़ा करते थे, उल्टे सीधे अलकाबात दिया करते थे अपनी तरफ से गुलू करके, वो सारी बातें क़यामत के दिन भूल जाएंगी मुशरिकीन को, क्योंकि कोई भी चीज़ उनके मुताबिक हो नहीं रही होगी, वहाँ तो कुछ और ही मंजर होगा। वलियाज़बिल्ला। सुभान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।